Now I will pass on the microphone to Mr. Afan. He wants to say something about the role of the teacher, their status in the society, and how they help in shaping the personality of the child. हमारी दर्जगाह में जो ये उस्ताद होते हैं, हमारी दर्जगाह में जो ये उस्ताद होते हैं, हकीकत में यही तो कौम की बुनियाद होते हैं। सुनेरुदार हम जब भी किसी की कामयाबी की, सुनेरुदार हम जब भी किसी की कामयाबी की, हर एक रुदार में यही मरकज रुदार होते हैं, यही रखते हैं शहर इल्म की हर राह को रोशन, यही रखते हैं शहर इल्म की हर राह को रोशन, हमें मंजिल पे पहुंचा कर ये कितना शाद होते हैं। खिजा के मौसम में भी बहार देते हैं, खिजा के मौसम में भी बहार देते हैं, उस्ताद तरबियत से तलबा को निखार देते हैं। शुक्रिया। थैंक यू अफान। नाउ आई वुड लाइक टू इनवाइट मोनिसा क्लास 7। और अजीज सामियाने किराम, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उस्ताद तेरी अजमत को सलाम, आना होते तो ये दुनिया होती बेनाम। सबको तहजीब व इखलाक देते हैं, सबको तहजीब व इखलाक देते हैं, हमको इंसान उस्ताद बनाते हैं। घड़ी ये अलविदा की है, बिछड़ना लाजमी ठहरा, घड़ी ये अलविदा की है, बिछड़ना लाजमी ठहरा, फिजाए दोस्तों को अब बदलना लाजमी ठहरा। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. واقعاً دنیا میں ہر چیز کو بنانے کا جو اہم رول ہوتا ہے وہ ایک منصف اور مشفق استاذ کا ہوتا ہے. دو لفظ میں نے آپ کے سامنے استعمال کیے، ایک منصف ایک مشفق استاذ. استاذ کے لیے ضروری ہے کہ وہ منصف بھی ہونا چاہے، وہ اپنے بچوں کے ساتھ انصاف بھی کرنے والا ہونا چاہے، وہ جن کتاب جو کتابیں اس کے متعلق ہو وہ ان کے ساتھ منصف بھی ہونا چاہے، ساتھ میں منصف کے ساتھ ساتھ وہ مشفق بھی ہونا چاہے، یعنی اس کے دل میں ایک محبت ہونی چاہے کہ جو فن میرے پاس ہے یہ دوسروں تک پہنچنا چاہیے۔ زندگی میں ہمیں یہ اکثر ہمارے بچے یہ سمجھ کر آگے پڑھتے ہیں یا ہمارے ٹیچرز یہ سمجھ کر پڑھاتے ہیں کہ ہمیں صرف نوکری لگ جانا ہے، اس مائنڈ کو اپنے ذہن کو صاف کر دینا ہے، صرف نوکری کے لیے نہیں پڑھنا ہے۔ اگر گورنمنٹ ساری نوکریاں بند کر دے یا ہم پڑھنا چھوڑ دیں گے، یا آپ لوگ پڑھائی چھوڑ دو گے، یا اساتذہ پڑھانا چھوڑ دیں گے، نہیں، اس کے لیے نہیں پڑھنا ہے۔ آپ کو اس لیے پڑھنا ہے تاکہ ہم ایک اچھے انسان بن جائے، ہم اچھے زندگی گزارنے والے بن جائے، حلال کمانے والے بن جائے۔ تو سب سے بڑی بات ہے، اساتذہ کو بھی میں کہتا ہوں اور طلبا کو بھی میں کہتا ہوں، اپنے ذہن کو اس اعتبار سے آپ صاف رکھیں، محض نوکری حاصل کرنے کے لیے نہیں پڑھیں، آپ اچھے انسان بننے کے لیے پڑھیں۔ وقت کم ہے، میں انہی الفاظ پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے جمع ہونے کو قبول فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے جو ساتھی ہم سے رخصت ہو رہے ہیں ان کی حفاظت فرمائے، اور چونکہ انہوں نے بھی اچھے ارادے سے یہاں سے بھی نکلے ہیں، حلال کمانا یہ ایمان والے کی نشانی ہے، ہاتھ پھیلانا یہ ایمان والے کی نشانی نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس میں بھی ترقی فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ وہ ندی کہتی ہے، لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، لیکن میں چلتے رہے گا، یہ کاروان جو دنیا کا چلتا رہے گا، آج جائے گا دوسرا آج چلتا ہے، وہ جائے گا میں جاؤں گا اتنی طرح، یہ تو دنیا کا جو ہے نا یہ سلسلہ یہ چلتا رہے گا۔ ایجوکیشن جو ہے اٹ از گیون، لے لو اور دے دو۔ کچھ ہم بچوں سے بھی سیکھتے ہیں، کچھ بچے ہم سے سیکھتے ہیں، کچھ ہم بڑوں سے سیکھتے ہیں۔ میں نے کہا نا ایک سمندر ہے، اس کا کوئی پار نہیں کر سکتا۔ آج تک آپ نے جو تعاون ہمارے ساتھ کیا ہے اس کا میں بہت شکر گزار ہوں، اور شاید جو میرا حق تھا پڑھانے کا شاید اس میں کچھ کمی رہی ہوگی، تو اس کے لیے میں آپ سے معافی چاہتا ہوں، کیونکہ میں شکر کرتا ہوں اللہ کا
कि उसने मुझे ये अरसा, ये जिंदगी के कुछ साल आप लोगों की खिदमत में रखे। और मैं आपको पहले भी और आज भी सजेस्ट करता हूँ कि हमेशा खुद को काम ना समझो, हमेशा अपने गोल्स एम्स रखो और मेहनत करो। खासकर जो आपके वालिदैन हैं वो आपको यहाँ पे उम्मीदों के साथ भेजते हैं, और जो एक्सपेक्टेशंस आपके वालिदैन आपसे रखते हैं, अब आपको चाहिए कि वो एक्सपेक्टेशंस पूरे करके आप यहाँ से जाओ। और दूसरी बात मैं कहूँगा कि जो उस्तादा, मैं बार बार कहता हूँ कि उस्तादा की इज्जत किया करो। और एक एग्जांपल मैंने आपको यहाँ अपने प्रिंसिपल साहब की दी है, वो इंशाल्लाह मैं बार बार देता रहूँगा, क्योंकि आज अगर मुझे कोई इबारत पढ़नी आती है तो वो इनकी वजह से आती है। तो इसलिए मैं आपसे ये गुजारिश करता हूँ कि आप हमेशा अपने टीचर्स का माना करोगे और खासकर अपने वालदेन की फरमाबरदारी करोगे। तब तक जिंदगी नाकाम है जब तक ना उसमें उस्ताद का रोल हो। जिस जिंदगी में उस्ताद का रोल होता है वो जिंदगी कामयाब वाली जिंदगी कही जाती है। और जब उस मंजिल को, उस मंजिल की तड़प हम अपने दिल में रखेंगे तो इंशाल्लाह उस मंजिल में इंसान को कामयाबी मिल जाती है। अगर हम बगैर मेहनत के दुआ करेंगे तो वो दुआ मनफी है, लेकिन अगर हम मेहनत के बाद दुआ करेंगे तो अल्लाह ताला वो दुआ ज़रूर कबूल कर लेता है। और अल्लाह ताला ने कहा है, ए मेरे बंदे, तू पहले रास्ता चुन, फिर उस रास्ते पे तू मेहनत कर, उसके बाद तू मुझ पर छोड़ दे। शर्त इंसान को पहले मेहनत दे। दुनिया में किसी भी फील्ड में इंसान जाए, अगर बिना मेहनत के इंसान देखेगा तो बिना मेहनत के कुछ भी हासिल नहीं होता है, चाहे कोई भी फील्ड हो। इंसान को जितना हो सके वो स्ट्रगल करनी है, और वो लाइफ, वो जिंदगी जिंदगी ही नहीं है जिसमें इंसान को स्ट्रगल ना हो। स्ट्रगल जद्दोजहद जो है वो इंसान को बड़ी मजबूत बनाती है। क्या आपने मुझे बहुत इज्जत दी, और तमाम टीचर्स को, प्रिंसिपल साहब को और बाकी जो टीचर हैं, साकिब साहब, तैयबा मैम, माइना मैम, सारे टीचर्स जिन्होंने मुझे बड़ा सपोर्ट किया। और यहाँ पे मैंने जो लम्हे गुजारे हैं वो मुझे इस कदर लग रहा है कि मैं नर्सरी से ही स्कूल में हूँ। तो यहाँ पे जो मुझे बॉन्डिंग मिली वो बहुत ही अच्छी मिले, और आज स्टूडेंट से भी, टीचर से भी, प्रिंसिपल साहब से भी बहुत कुछ मुझे सीखने के लिए मिला। मेरे को कुछ लाइन्स में सबमिट किया, आपसे अलविदाई चाहता हूँ। तेरे गम को जान की तलाश थी, तेरे जान निसार चले गए। तेरे गम को जान की तलाश थी, तेरे जान निसार चले गए। तेरे राग में करते थे सर तलब, सर रह गुजार चले गए। ये हमीद है जिनके लिबास पर सर स्याही लिखी गई। ये हमीद है जिनके लिबास पर सर स्याही लिखी गई। यही दाग थे जो सजा के हम सरे बाजार चले गए। शुक्रिया। उस्ताद मोहतरम को मेरा सलाम कहना। कितनी मोहब्बतों से पहला सबक पढ़ाया, मैं कुछ न जानता था सब कुछ मुझे सिखाया। कितनी मोहब्बतों से पहला सबक पढ़ाया, मैं कुछ न जानता था सब कुछ मुझे सिखाया। अनपढ़ था और जाहिल काबिल मुझे बनाया, दुनिया के इल्म दानिश का रास्ता दिखाया। ऐ दोस्तों मिले तो बस एक पयाम कहना, उस्ताद मोहतरम को मेरा सलाम कहना। ऐ दोस्तों मिले तो बस एक पयाम। खाना पीना साथ है, मरना जीना साथ है। खाना पीना साथ है, मरना जीना साथ है, सारी जिंदगी ये दोस्ती हम नहीं तोड़ेंगे, तोड़ेंगे।
Mm-hmm.